आखिर ऐसा क्या है कांगो जंगल में, जहाँ पर लोग जाने से भी डरते हैं। कांगो जंगल दुनिया का दूसरा सबसे खतरनाक जंगल है। कांगो जंगल इतना बड़ा है कि इसमें यूनाइटेड किंगडम जैसे 20 देश समा सकते हैं। ये जंगल 37 लाख स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है। कांगो जंगल जितना बड़ा है उतना ही खतरनाक और डरावना भी है, क्योंकि यहाँ पर 5000 प्रकार के स्तनधारी, 1000 प्रकार के अजीबोगरीब पंछी और 300 प्रकार की खतरनाक विचित्र प्रजातियां पाई जाती हैं। यहाँ ऐसे ऐसे खतरनाक जीव पाए जाते हैं जो आपकी सोच से परे हैं। और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े।